हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रीडम फ्रॉम हॉस्पिटल डॉक्टर दरवेश की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरवेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, मैं डॉक्टर दरवेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल फ्रीडम फ्रॉम हॉस्पिटल में। दोस्तों, क्या आपको बहुत ज़्यादा थकान होती है, आपको कमजोरी लगती है, आप जल्दी जल्दी थक जाते हो, आलस होती है, रक्त की आपके शरीर में कमी है, कमजोर पाचन शक्ति है, सर दर्द, भूख ना लगना, हाथ पैर में झुनझुनी जैसे महसूस होना, आपके पैर में ऐसे लगता है कि जैसे कोई चींटी चल रहा है या फिर कोई नीडल जैसे अंदर डाल रहा है, इस तरीके का फीलिंग्स, कान में आवाज आ रहा है, घंटी बजने जैसे महसूस हो रहा है कान के अंदर, बार बार आप कोशिश करके भी एंटी डॉक्टर को भी दिखा के आप थक जाते हो, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, त्वचा में आपको पीलापन आता है, धड़कन आपका हार्ट का जो धड़कन है वो तेज रहता है, मुंह में छाले आ जाते हैं, याददाश्त आपकी कमजोर हो रही है, आंख आपकी कमजोर हो रही है, अवसाद आपको लग रहा है, हमेशा चिड़चिड़ापन रहता है, भ्रम जैसे महसूस होता है, स्ट्रेस में रह रहे हो, आपका जो माताएं बहनें उनकी साइकिल जो पीरियड है उसमें प्रॉब्लम आती है, यानी उनकी मासिक जो धर्म है उसमें सब ठीक ठाक नहीं रहता है, 2 महीने 4 महीने में होता है या बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाता है, इस तरीके की समस्या होता है। और आपका जो रोग प्रतिरोधक शक्ति है वो बहुत कमजोर है, थोड़े में ठंड लग जाता है, बुखार हो जाता है, शरीर ऐसे लगता है कि हमेशा टूट रहा है, आपको मन नहीं लगता किसी काम में, कोई जगह पे आप कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हो, बच्चे पढ़ाई में कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, कोई जॉब में कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा है, कोई अपना धंधा पानी बिजनेस पे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा है। कहीं दोस्तों आपके शरीर में विटामिन B12 की तो कमी नहीं हो रही है। ये बहुत बड़ी बात कह रहा हूं आपको आज। कहीं आपके शरीर में जितना विटामिन B12 जितना मात्रा होना चाहिए वो कम तो नहीं हो रही है। इसको तुरंत जांच कराइए, और जब तक आप जांच कराते हो तब तक आपको आज एक रामबाण उपाय बताता हूं। विटामिन B12 का जो सोर्सेस हैं बहुत ज्यादा वो नॉनवेज के अंदर होता है, मगर कुछ वेज के अंदर भी दोस्तों होता है। तो जो लोग वेजिटेरियन हैं वो मेरा वीडियो देखिए अलग अलग, जिसमें विटामिन B12 के बारे में बताया हूं। मगर आज मैं आपको जो रामबाण उपाय दोस्तों बताता हूं, ये हजारों बार टाइम टेस्टेड है दोस्तों। ये एक बार ही आप अप्लाई करिए, फिर आप समझ पाओगे कि कितनी बड़ी बात मैं आपको बताने जा रहा हूं। ये खास करके इसको कहते हैं फर्मेंटेड चावल, यानी खमीर युक्त चावल। खमीर युक्त चावल विटामिन B12 का पूर्ति के लिए रामबाण औषधि है। यह दक्षिण और पूर्व भारत में तथा चीन में दोस्तों खाया जाता है। याद रखिए इस बात, दक्षिण और पूर्व भारत या फिर चीन, ये 3 जगह पे इसको खाया जाता है दोस्तों। यह चावल तैयार करने के लिए ब्राउन यानी पक्का चावल को खुले बर्तन में पकाएं। चावल पकने और ठंडा करने के बाद आवश्यकता अनुसार चावल को एक गोल बर्तन में डालकर ऊपर से सादा पानी भर लें। इस प्रक्रिया से 12 घंटे के दौरान चावल में विटामिन B12 और विटामिन B कॉम्प्लेक्स ये सारे आपके आ जाएंगे 12 आवर्स के अंदर दोस्तों। इतना प्रचुर मात्रा में 12 घंटे में बन जाएगा दोस्तों, आपकी जितनी रिक्वायरमेंट है ये उससे ज्यादा आपको देगा। इस प्रक्रिया को रात में करें और 12 घंटे के बाद चावल का पानी निकाल के चावल दाल या तरकारी के साथ दोस्तों खा सकती हो। यानी रात को अगर 8 बजे चीज आपने की तो फिर अगले दिन सुबह 8 बजे के अंदर इसको खा लीजिएगा। 8 साढ़े 8 बजे का टाइम आप इसमें फिक्स कर सकते हो। रात में चावल 8 बजे बनाएं और अगले सुबह 8 साढ़े 8 तक इसको खा लें। इस प्रक्रिया को अगर 30 दिन तक लगातार करोगे तो आपके शरीर को नया जीवन मिलेगा। ये जितना साइन एंड सिम्टम्स कहा ये सारा खत्म हो जाएगा और विटामिन B12 की कमी भी दोस्तों
पूरा हो जाएगा बिना कोई एलोपैथी दवाई और इंजेक्शन लिए बिना। ऐसे अनगिनत टिप्स को एक जगह पे एक ही किताब में मैंने दे रखा हूं, माई हेल्थ इन माई हैंड। उसका भी लाभ उठाओ, ऑनलाइन अमेजन से मंगाओ माई हेल्थ इन माई हैंड को। उससे एक्यूप्रेशर भी कैसे करोगे और आयुर्वेदिक होम ट्रीटमेंट कैसे करोगे, दोनों चीज को समझोगे, जिससे आप दवाई और अस्पताल दोनों से दोस्तों बच सकते हो। तो आप इसको तुरंत अप्लाई करें दोस्तों, और उम्मीद करता हूं इसका जो आपको लाभ होगा आप इसको कमेंट बॉक्स में डालें, यार दोस्त के बीच में इसको शेयर करें, और इसका फायदा जो होता है ये सारे लोगों के बीच में हम जितना बांटेंगे उतना लोग इसका फायदा उठा पाएंगे। इसलिए बिना देर किए इसको तुरंत ही शेयर करना दोस्तों शुरू करें अपने रिश्तेदार और यार दोस्तों के बीच में। इस बात के साथ इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे समाप्त करता हूं। फिर कोई नई एपिसोड के साथ हाजिर होऊंगा, और आपको अच्छी सेहत देने के लिए मैं प्रतिबद्ध हूं, और आप भी कदम से कदम ताल करके चलिए। हम अस्पताल से दूर रहेंगे, दवाई से दूर रहेंगे, और अच्छा जिंदगी, ताज़ा फुर्तीला जिंदगी, फुर्तीला शरीर को साथ में लेते हुए जिंदगी को जिएंगे और जिंदगी को एंजॉय करेंगे। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।